देखिए फ्रेंड, अगर आपके डिटेल्स में साउंड नहीं आ रहा है तो क्या क्या प्रॉब्लम हो सकती है। देखिए सप्लाई की डिटेल बता देना चाहता हूँ। पहली नंबर यहाँ से हमारी 5 वोल्ट इनपुट है, ग्राउंड इसके बाद 22 वोल्ट, इसके बाद हमारी जो 12-15 वोल्ट आती है, 12 से 15 वोल्ट तक हो सकती है सप्लाई। ये सप्लाई क्यों आती है? ये सप्लाई आने का कारण ये है कि इस वाले कैपेसिटर पर ये सप्लाई आनी चाहिए। ये जो हमारा कैपेसिटर लगा हुआ है साउंड आईसी के लिए, यहाँ पर सप्लाई आनी चाहिए। 12-15 वोल्ट अगर यहाँ पर मिसिंग हो जाएगी तो साउंड नहीं आएगा। साउंड ऐसी ख़राब हो जाएगी तब भी साउंड नहीं आएगा। तो आप यहाँ पर सबसे पहले इसकी सप्लाई चेक कीजिए। 12-15 वोल्ट अगर सप्लाई आपको मिल रही, फिर उसके बाद आईसी चेंज कीजिए, तो आपका 100% प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो पर।